मैं बहुत प्यारे गजलकार गीतकार भाई प्रवीण श्रीवास्तव प्रसून को आमंत्रित कर रहा हूँ। वो जितना नाम में उनके प्रवीण लगा है उतना ही वो अपनी कला में प्रवीण है। उनकी दक्षता को, उनके कौशल को, उनकी प्रस्तुति को देखने के लिए आप सब निश्चित तौर पर बड़े उत्साहित होंगे। मैं चाहता हूँ बड़ी भूमिका न बनाऊं, 4 पंक्तियां उनके लिए पढ़ दूं। नई तहजीब में पढ़कर पुरानी भूल बैठे हैं, नई तहजीब में पढ़कर पुरानी भूल बैठे हैं। बगीचे की हवा, बारिश का पानी भूल बैठे हैं। उलझ कर रह गए हैं दाल रोटी के मसाइल में, जवानी में भी हम अपनी जवानी भूल गए। लेकिन जिसने अपने गीतों में जवानी को याद किया है, उस रूमानियत को याद किया है, गजलों में उस रूमानियत को याद किया है, ऐसे बहुत प्यारे गजलकार गीतकार भाई प्रवीण श्रीवास्तव प्रसून को आमंत्रित कर रहा हूँ। जोरदार तालियां बजाकर उन्हें वो जुदाई में जल रहे होंगे, उनको ये लम्हे खल रहे होंगे। और मैं यहाँ से गजल सुनाता हूँ, उनके आंसू निकल रहे, उनके आंसू निकल रहे होंगे। 4 पंक्तियां और रखता हूं। अपने शायरी के परिचय में 4 पंक्तियां देता हूं। एक मुलाकात जब आखिरी बन गई, वक्त की बांसुरी बेसुरी बन गई। मैं उठाकर कलम दिल की शायर हुआ, वो कलम से लिपट शायरी बन गई, कलम से लिपट शायरी बन गई। मैं उठाकर कलम दिल की शायर हुआ, वो कलम से लिपट शायरी बन गई। एक गजल का मतलब और 2-3 शेर हाजिर करता हूं तो आगे। जिंदगी के हर एक मोड़ पे एक ही बस निशानी मिली, जिंदगी के हर एक मोड़ पे एक ही बस निशानी मिली। जिंदगी के हर एक मोड़ पे एक ही बस निशानी मिली। जितने पन्ने पलटते गए, जितने पन्ने पलटते गए, बस तुम्हारी कहानी मिली। जितने पन्ने पलटते गए, बस तुम्हारी कहानी मिली। तुम चले भी गए तो भी क्या, उम्र ढल भी गई तो भी क्या। तुम चले भी गए तो भी क्या, उम्र ढल भी गई तो भी क्या। तुम चले भी गए तो भी क्या, उम्र ढल भी गई तो भी क्या। गांव लौटे तो हमको वही अपनी जिंदा जवानी। गांव लौटे तो हमको वही अपनी जिंदा जवानी मिली।
और हम लोग कहते हैं कि त्योहारों का आनंद नहीं रहा। त्योहारों का आनंद तब है जब अपने मन में आनंद हो। देखिएगा एक शेर, फिर कई साल के बाद हम अब के होली में रंगीन हैं। फिर कई साल के बाद हम अब के होली में रंगीन हैं। फिर कई साल के बाद हम अब के होली में रंगीन हैं। घर की संदूकची में दबी एक चिट्ठी पुरानी, घर की संदूकची में दबी एक चिट्ठी पुरानी मिली। गजल का एक शेर और हाजिर कर देता हूं। एक घटना घटी थी कश्मीर में, जिस समय बर्फबारी हो रही थी। एक सैनिक अपनी ही शादी में पहुंच नहीं पाया, उसकी गाड़ी बर्फ में फंस गई। प्रकृति है, उसको हम कुछ कह नहीं सकते। कोशिश करता हूं, एक शेर देखिए। होंगी मौसम की मजबूरियां, उसने हमको न मिलने दिया। होंगी मौसम की मजबूरियां, उसने हमको न मिलने दिया। होंगी मौसम की मजबूरियां, उसने हमको न मिलने दिया। पर मेरे सामने जब पड़ी, पर मेरे सामने जब पड़ी, बर्फ भी पानी पानी, मेरे सामने जब पड़ी। एक गीत जो मुझे बहुत प्रिय है, आप सबके समक्ष रखना चाहता हूं। अभावग्रस्त जीवन का यह गीत एक माँ और बेटी के बीच का संवाद है। अभावग्रस्त जीवन में जीने वाले लोगों के अंदर जो संतोष का भाव होता है, आत्मसंतोष का भाव होता है, उस भाव को उकेरने की कोशिश की है। देखिएगा, माँ अपनी बेटी को सुलाते हुए कुछ कहती है। पीकर बिटिया थोड़ा पानी, मधुर स्वप्न में खोना होगा, और दीपक बुझ जाने से पहले आंख मूंद कर सोना होगा। माँ सोच रही है कि अगर दीपक बुझ गया तो अंधेरा हो जाएगा, बेटी डरेगी। पीकर बिटिया थोड़ा पानी, मधुर स्वप्न में खोना होगा, और दीपक बुझ जाने से पहले आंख मूंद कर सोना होगा। एक पहर आंसू पीना है, एक पहर ही रोटी है, और कट जाएगी स्वप्न देखते, रात बहुत ही छोटी है। भले निशा हो अंधियारी है, कल का प्रात सलोना होगा, और दीपक बुझ जाने से पहले आंख मूंद कर सोना होगा। बात कठिन नादान बहुत तुम, कैसे समझाऊं तुमको, सोच रही हूँ रूठी हो तुम, कैसे बहलाऊं तुमको। है अभिशाप गरीबी का जो, यह तुमको भी ढोना होगा, और दीपक बुझ जाने से पहले आंख मूंद कर सोना होगा। माँ की इतनी बात सुनकर के बेटी का मन द्रवित होता है, और बेटी माँ से क्या कहती है, देखिए। नींद भर रही है आंखों में, अब तुम भी माँ सो जाओ,
और चल कर चंदा मामा से मैं पूछूंगी यह बतलाओ, आज सो गए पेट बांध कर कल भी क्या रोना होगा, और दीपक बुझ जाने से पहले आंख मूंद कर सोना होगा। दुख मत कर मेरी माँ प्यारी, गाकर लोरी सुला मुझे, हंस दे थोड़ा मेरी खातिर, साथ न अपने रुला मुझे। झूले सपने हिंडोलों में, होगा कल जो होना होगा, और दीपक बुझ जाने से पहले आंख मूंद कर सोना होगा। बहुत बहुत शुक्रिया।